दोस्तों, आपने अपने घर के आसपास बरगद का पेड़ तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि बरगद का पेड़ कितना बड़ा तक होता है और कितने साल तक जिंदा रहता है? अगर नहीं तो चलिए हम आपको ऐसे बरगद के पेड़ से मिलाते हैं जिसका नाम गिनीज ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। तो ये है दुनिया का सबसे बड़ा बरगद का पेड़ जो 250 साल पुराना है, जो कोलकाता के आचार्य जगदीश चंद्र बॉटेनिकल गार्डन में है। इस बरगद के पेड़ को सन 1787 में स्थापित किया गया था। ये बरगद का पेड़ 24 मीटर ऊंचा और 14,500 वर्ग मीटर में फैला हुआ है। इस बरगद के पेड़ में 3,000 से भी अधिक जटाएं हैं। इस पेड़